हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं बीएस कुमार। स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल द डिजिटल प्रेप में। दोस्तों, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो कर लीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस, ताकि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और कीजिए कंपटीशन की तैयारी बेहतर तरीके से, एक डिजिटल तरीके से। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं HCF और LCM में। पिछले वीडियो में मैंने बात की थी इसके, और उसकी अगली वीडियो है, तो इसमें हम अगले सवाल से शुरुआत करते हैं इसकी। तो बने रहिएगा वीडियो में मेरे साथ, और वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच। और शुरू करते हैं आज का पहला सवाल। तो दोस्तों, आज के पहले सवाल में है कि 3 अभाज्य संख्याएं हैं और पहली 2 का जो गुणनफल है वो 1891 है, और आखिरी 2 का जो वो गुणनफल है वो 7991 है। तो तीनों संख्याएं हमें ज्ञात करनी है, कौन कौन सी होगी। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। मान लेते हैं कि तीनों संख्या एक A है, एक B है और एक C है। तो पहली 2 संख्याओं का गुणनफल मतलब A गुना B, ये हमारा दिया हुआ है 1891, और आखिरी 2 का, पहली 2 का गुणनफल 1891 है और आखिरी 2 का गुणनफल ये है 7991। तो देखिए दोनों में कॉमन क्या है, जो हमारा कॉमन है, दोनों में B है, कॉमन है, और यही B हमारा HCF हो गया। तो इसका हम HCF निकाल लेंगे। तो HCF हमारा कितना होगा, HCF हमारा यहाँ पे B, तो ये कितना होगा, तो वो निकाल लेते हैं 1891 और 7991 का हम निकाल लेते हैं HCF। तो दोस्तों, इसका HCF निकालेंगे तो 1891 और 7991, इसके बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, इसके बीच का डिफरेंस हो जाएगा 6100, 6100। अब 6100 से डिवाइड तो कोई नहीं हो रहा है, तो 6100 तो हमारा HCF होगा नहीं। अगर इसे 6100 से दोनों डिवाइड हो जाए तो हमारा 6100 ही आ जाता है HCF, लेकिन ये डिवाइड नहीं कर रहा है, तो इसको हम लोग अब बांट लेते हैं। इसको कितने में बांट सकते हैं, 61 और 100 में। 61 और 100 को गुना करेंगे तो ये 6100 हो जाएगा। तो अब देखिए, अब इसको हम क्या करते हैं, दोनों में से 100 से डिवाइड नहीं हो रहा है, ये 61 से डिवाइड हो जा रहा है। तो 61 से डिवाइड हो जा रहा है, इसको और आगे बढ़ा सकते हो तो 100 का जो फैक्टर होता है 2, 4, 5, 10, 20, 25 और 50, तो इन सब से ये दोनों डिवाइड नहीं हो रहा है। एक 61 ही हमारा है जिससे ये दोनों डिवाइड हो रहा है, तो यही हमारा हो जाएगा HCF। ये जो है इसको भी डिवाइड कर रहा है और इसको भी डिवाइड कर रहा है, तो यही हमारा HCF हो गया। तो HCF आ गया हमारा 61। अब 61 HCF आ गया, तो यहाँ पे दिया हुआ है A गुना B है हमारा 1891, तो A की वैल्यू हो जाएगी 1891 बटा 61। ये B नीचे आ जाएगा, तो 61 से डिवाइड होके ये आ गया हमारा 31, और यहाँ से B की वैल्यू निकाल लेंगे। तो B की वैल्यू तो हमारा 61 है, तो यहाँ से C की वैल्यू निकालनी है। तो C की वैल्यू हो जाएगी 7991/61। इसको कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 131। तो यहाँ से A की वैल्यू आ गई 31, B की वैल्यू 61 और C की वैल्यू आ गई 131। ये हमारी तीनों संख्याएं हो गई, ये हमारा आंसर हो गया। अगले सवाल में है 2 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिससे 211 और व 396 को भाग देने पर शेषफल समान, हमारा रिमाइंडर जो है वो समान आना चाहिए। तो जब भी ऐसा सवाल कहे कि 2 अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसे 211 और 396, मतलब किसी को डिवाइड करने पे समान शेषफल बचे, तो उसमें हमें HCF ज्ञात करना होता है। जो उसका HCF होता है वही वो संख्या होता है जिससे इन दोनों को भाग देने पर शेषफल समान है। तो यहाँ पे 211 को और 396 का हम HCF निकाल लेंगे। तो HCF निकालने का मतलब इसके बीच का डिफरेंस, इसके बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा, ये डिफरेंस आ गया हमारा 185। अब 185 से ये दोनों डिवाइड नहीं हो रहा है, तो 185 से डिवाइड नहीं हो रहा है मतलब इसके किसी मल्टीपल से डिवाइड होगा, वो चेक कर लेंगे। तो 185 को किस में कर सकते हैं, 5 × 37।
अब 5 से भी ये डिवाइड नहीं हो रहा है दोनों, और 37 से ये दोनों डिवाइड हो जाएगा, आप करके देख लेना। तो ये जो 37 आ गया यही हमारा हो गया HCF, और यही हमारा हो जाएगा आंसर। 37 ही वो संख्या है जिससे 211 या 396 को भाग देने पर उससे शेषफल समान आएगा। एक चीज़ दोस्तों नोट में लिख लीजिएगा कि जब दो संख्याओं का शेषफल समान लाना हो तो भाग देने वाली जो बड़ी से बड़ी संख्या होगी वो उन दोनों संख्याओं का अंतर होगा। तो अंतर होगा, या तो अंतर होगा, नहीं तो अंतर का मल्टीपल में से कोई होगा। जो HCF होगा वही वो संख्या होगी। तो ये तो मैंने बता दिया है, तो आप इसको भी लिख लीजिए ताकि आपको याद रहे। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में कहा जा रहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिससे 410, 751 और 1030 को भाग देने पर शेषफल समान बचे। तो दोस्तों ऐसे सिचुएशन में भी क्या करना है, हमें HCF ही निकालना है। HCF ही वह संख्या होती है बड़ी से बड़ी जो जिसे भाग देने पर समान शेषफल आता है। तो अगर संख्याएं 2 से ज़्यादा है, अगर संख्याएं 2 से ज़्यादा है, जैसे अगर संख्या है N1, N2 और N3, इस तरह से संख्या अगर दिया हो 2 से ज़्यादा, तो सबसे पहले हम इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे। मान लेते हैं कि इसका डिफरेंस है D1, और फिर इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, इसका डिफरेंस है D2। तो ये जो डिफरेंस हमारा निकलेगा तो इसी का HCF हमें निकालना है। HCF ऑफ D1, D2 एंड सो ऑन। मतलब इस तरह से जितना जो डिफरेंस आता जाएगा उसी डिफरेंस का हम HCF निकाल लेंगे, वही हमारा आंसर कहलाएगा। तो इस सवाल में दिया हुआ है क्या क्या, ये दिया हुआ है 410, उसके बाद 751, फिर 1030। हम क्या करते हैं, इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं। तो इन दोनों का डिफरेंस हो जाएगा 341, फिर इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, तो ये डिफरेंस आ जाएगा 279। तो अब इन दोनों का हम निकालेंगे क्या, HCF ऑफ 341 एंड 279। तो इसका HCF निकालेंगे तो इसके बीच का डिफरेंस कितना होगा, इसके बीच का डिफरेंस हो जाएगा 62। अब 62 डिफरेंस होगा तो 62 से ना तो ये डिवाइड हो रहा है, ये डिवाइड नहीं हो रहा है। तो अब डिवाइड करने के लिए, क्योंकि यहाँ लास्ट में 2 है, इवन नंबर है, और यहाँ दोनों ऑड नंबर, तो डिवाइड तो होगा नहीं। तो अब इसको हम क्या करते हैं, बांट लेते हैं। किस में बटेगा ये, 1 × 62 में, या फिर 2 × 31 में, इसमें डिवाइड होगा ये। तो अब देखिए 62 से तो ये डिवाइड हो नहीं रहा है, तो ये तो हमारा पहले ही कैंसिल हो गया। 2 से भी नहीं होगा, ये भी हमारा पहले ही कैंसिल हो गया। अब बचा 31, तो 31 जो हुआ इससे डिवाइड हो जा रहा है 341 भी और 279 भी, तो ये हमारा HCF हो गया और यही हमारा आंसर भी हो गया। यही वो संख्या है 31 जिससे 410, 751 और 1030 में भाग देने पर भागफल हमेशा शेषफल हमेशा समान आएगा, इक्वल आएगा। तो चलिए बढ़ते अगले सवाल की तरफ। तो दोस्तों अगला जो सवाल है उसमें कहा जा रहा है कि किसी माली के पास 44 सेब के, 66 केले के और 110 आम के पेड़ हैं। वह उनको पंक्तियों में इस प्रकार लगाना चाहता है कि प्रत्येक पंक्ति में एक ही प्रकार का पेड़ हो और सभी पंक्तियों में पेड़ों की संख्याएं भी समान हो। तो न्यूनतम पंक्ति हमें ज्ञात करनी है कितनी होगी। तो इसमें जो दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है एप्पल है हमारा 44, उसके बाद है बनाना क्या है 66, और है हमारा मैंगो का है 110। तब इसको क्या करते हैं हम, इसमें हम 44, 66 और 110 का HCF निकाल लेते हैं। तो 44, 66 और 110 का HCF आ जाएगा हमारा 22। मैंने HCF निकालने का तरीका बता दिया है, तो आप वो देख लो, आप उससे निकाल लो। HCF 22 आ जाएगा।
तो 22 से आप इसको डिवाइड कर दो, 22 से इसको भी डिवाइड कर दो, और 22 से इसको भी डिवाइड कर दो। तो यहाँ डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 2, यहाँ डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा 3, और यहाँ डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा 5, और टोटल को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा 3 2 5 और 5 10। तो यहाँ पे जो HCF आता है वो हो जाएगा हमारा मैक्सिमम नंबर ऑफ प्लांट। मैक्सिमम नंबर ऑफ प्लांट ये हो गया हमारा 22 जो HCF आ गया। और ये है कि पंक्ति निकालना है मिनिमम नंबर ऑफ रो। तो 44 सेब है और 22 मैक्सिमम प्लांट, एक में 22 लगाना है हमें एक रो में, तो कितना रो बनेगा? 2 रो बनेगा। और 66 बनाना है, इसमें भी अगर 22 एक रो में अगर 22 हम लगाते हैं पेड़ तो कितना रो बनेगा? 3 रो बनेगा। 110 मैंगो के पेड़ है और एक रो में हम 22 लगाएंगे तो कितना रो बनेगा? 5 रो बनेगा। तो कितना रो बनेगा? कम से कम 5 3 8 और 2 10, और हर रो में कितने होंगे? 22 होंगे प्लांट। तो और देखिए रो में 22 प्लांट होंगे। अगर ये एप्पल का प्लांट है, एप्पल का रो है, तो इसमें सिर्फ 22 एप्पल होंगे। फिर सेकंड रो में भी 22 एप्पल होंगे। तो एप्पल तो हो गया दोनों रो में, इसमें कोई दूसरा पेड़ नहीं है। उसके बाद बनाना के 66 है, तो बनाना के 3 पंक्तियां बनेंगी, एक ये बन गई, एक ये बन गई और एक ये बन गई। 3 पंक्ति हो गई बनाना की, ये 2 पंक्ति हो गई एप्पल की, और 5 पंक्तियां जो बनेगी वो बनेगी दोस्तों मैंगो की, जिसमें 22 होंगे। तो ये आ गया हमारा मैक्सिमम नंबर ऑफ प्लांट 22 और मिनिमम नंबर ऑफ रोज हमारा आ गया 10। अगला जो सवाल है दोस्तों उसमें कह रहा है कि 3 खेतों का क्षेत्रफल दिया हुआ है 288 सेंटीमीटर स्क्वायर, 408 सेंटीमीटर स्क्वायर, और तीसरे खेत की जो क्षेत्रफल है वो है 552 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो खेतों में प्रत्येक खेतों में जो है समान आकार के न्यूनतम गड्ढे खोदे गए हैं और एक गड्ढे की चौड़ाई दी हुई है 4 सेंटीमीटर। तो सवाल में पूछा जा रहा है कि उसी गड्ढे की लंबाई कितनी होगी। मतलब इस सवाल में ये कह रहा है कि 3 खेत जो है उसका क्षेत्रफल दिया हुआ है और एक खेत में जो न्यूनतम गड्ढा किया हुआ है उसी लंबाई चौड़ाई के गड्ढे तीनों खेतों में किए गए हैं। तो हम सबसे पहले निकाल लेते हैं जो न्यूनतम गड्ढा किया गया है, तो उस गड्ढे का हम निकाल लेते हैं एरिया। तो ये हमारा दिया हुआ है तीनों जो खेत है, तो इन तीनों खेतों का जो HCF होगा वही उस गड्ढे का क्षेत्रफल होगा। चूँकि सारे जो खेतों हैं उसमें उसी क्षेत्रफल के गड्ढे किए गए हैं, तो इसका HCF जब आप निकालोगे तो इसका एक HCF आ जाएगा आपको 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। 24 सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो ये मान लेते हैं कि ये गड्ढा किया गया है, तो ये हो गया L और ये हो गया B। तो मैक्सिमम एरिया जो होगा, न्यूनतम गड्ढे किए गए हैं, इसका मतलब है कि प्रत्येक गड्ढे का जो एरिया होगा वो मैक्सिमम होगा। मैक्सिमम एरिया होगा तभी तो न्यूनतम गड्ढे होंगे। अगर एरिया ऑफ जो गड्ढे का एरिया है अगर वो कम होगा तो गड्ढे ज़्यादा होंगे, गड्ढों की जो संख्या होगी वो बढ़ जाएगी। लेकिन सवाल में ही कहा जा रहा है कि न्यूनतम गड्ढे हैं, इसका मतलब है कि एरिया उसका मैक्सिमम होगा। जितना एरिया ज़्यादा होगा उतना ही गड्ढा उसमें कम बनेगा। ठीक है, अगर मान लेते हैं कि 100 सेंटीमीटर क्षेत्रफल का कोई आपको दिया हुआ है गड्ढा, ठीक है, और खेत दिया हुआ है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर का, और अगर एक गड्ढे का क्षेत्रफल है 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो टोटल कितने गड्ढे बनेंगे? 20 गड्ढे। अगर 10 सेंटीमीटर स्क्वायर का एक गड्ढा है तो टोटल 10 गड्ढे बनेंगे। ठीक है, और मान लेते हैं कि अगर 20 सेंटीमीटर स्क्वायर का दिया हुआ है एक गड्ढा, तो कितने गड्ढे बनेंगे? 5 गड्ढे बनेंगे। मतलब ये
कि कम गड्ढे बनेंगे तो एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है, अगर ज़्यादा गड्ढे बनेंगे तो एरिया कम होगा। तो सवाल में कह रहा है कि न्यूनतम गड्ढे बन रहे, मतलब बहुत कम गड्ढे बन रहे हैं, सबसे कम जितने बन सके। तो कम बनेगा मतलब उसका जो एरिया होगा वो मैक्सिमम होगा। यही चीज़ इस सवाल में हमें पकड़ना था, इसका लैंग्वेज। तो मैक्सिमम जो एरिया होगा वो होगा इसका HCF, तो मैक्सिमम एरिया हो गया 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो L इंटू बी हो गया हमारा 24 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ से B की वैल्यू आ जाएगी 24/4 सेंटीमीटर स्क्वायर। L की वैल्यू दी हुई है 4 सेंटीमीटर, तो ये कैंसिल होके आ गया B की वैल्यू 6 सेंटीमीटर। ये हमारा आंसर हो गया। हमसे पूछा गया है कि गड्ढे की लंबाई कितनी होगी, तो वो होगी 6 सेंटीमीटर। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में LCM HCF के आगे के सवालों के साथ। तो सवाल मैं अच्छे से बता रहा हूँ, एक एक पॉइंट मैं अच्छे से बता रहा हूँ, तो सवाल को अच्छे से देखते रहिए। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच। और वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सवाल के साथ।